बाइक ही नहीं चढ़ रही है यहाँ से, गलती कर दी, वापस नीचे जाना पड़ेगा। बंद होगी। कितनी तेज हवा चल रही है, देखो फ्लैग कैसे हिल रहा है, देखो स्पीड देखो हवा की। गाड़ी को ट्रैक रेस लगा दिया गैस। 18,000 फीट की ऊंचाई पे हम, और इसको लेके आया हूँ भाई। तो वीडियो को लाइक करो यार, थोड़ा सपोर्ट दिखाओ, मोटिवेशन दो मुझे, ठीक है गाइस। यॉक मेरे से डर के भाग रहे हैं, मेरे को इससे खुद डर लग रहा है। ये क्यों मेरे से डर रहे? मत भाग भाई। व्हाट अ रोड, वाओ। उसका सीन कलरफुल है ब्रो, उसका ब्लू है।